यहाँ से दे दूँ, यहाँ से चला लोगे? पक्का ना? बस इसी लाइन में चलना है तुमने, ठीक है? तो मेरे को पीछे बिठा के चला लोगी, क्योंकि मैं पीछे बैठने वाला हूँ, क्योंकि मैं भाग के नहीं आने वाला वहाँ पे, ठीक है? पहले खड़ी तो करो बाइक। अरे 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 आराम से स्टैंड ऊपर कर लो, एक्सीलेटर आराम से देना क्योंकि इसमें पावर ज़्यादा है, ठीक है? ठीक है, पक्का ना? चलो ठीक है, फिर बैठते हैं। तो गाइज अभी हम पहले स्टार्ट तो करो, क्लच दबा के स्टार्ट करो, क्लच दबा के, क्योंकि गियर में है ना। क्लच दबाओ, एक सेकंड रुको। अब ये देखो, ये स्टैंड ऊपर है ना, स्टैंड ऊपर रखोगे तो स्टार्ट नहीं होगी बाइक। करो ऊपर इसको, बस होगी स्टार्ट। क्लच दबा के रखना है क्योंकि गियर में है। बैठ जाओ पीछे, पक्का?